दोस्तों अगर मैं आपसे पूछूं कि वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा है तो आप में से बहुत से लोगों का आंसर गोरखपुर जंक्शन रेलवे स्टेशन होगा, जो कि बिल्कुल गलत है। दरअसल दोस्तों मार्च 2021 के बाद से कर्नाटका स्टेट का हुबली जंक्शन रेलवे स्टेशन दुनिया का सबसे लंबा रेलवे स्टेशन की लिस्ट में नंबर 1 पर आ गया है और गोरखपुर जंक्शन रेलवे स्टेशन नंबर 2 पर। एंड इसका नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी शामिल है। जहाँ गोरखपुर रेलवे स्टेशन की लेंथ 1355 मीटर्स है, वहीं हुबली रेलवे स्टेशन की लेंथ 1505 मीटर्स है। हुबली रेलवे स्टेशन को कई अन्य नाम जैसे हुबाली एंड श्री सिद्धरूता स्वामी जी रेलवे स्टेशन, जो कि हिंदू गुरु और एक अच्छे दार्शनिक थे, उनके नाम से भी जाना जाता है।